हेलो दोस्तों, आज हम देखेंगे खांसी और जुकाम के बारे में। किस कारण होता है, उसके सिम्टम कौन कौन से हैं, उसमें दवाइयाँ कौन कौन सी यूज़ की जाती है। तो कफ एंड कोल्ड, खांसी और जुकाम, इसका कारण होता है वायरल संक्रमण, मौसम परिवर्तन, एयर पोल्यूशन, डस्ट और भी कई सारी हैं दिक्कतें जिस कारण होता है। इसके सिम्टम हैं गले में खराश, छींक, बहती नाक, खांसी। इसमें कॉमन मेडिसिन चलाई जाती हैं सिट्रीजिन। कफ सिरप की बात करें तो इसमें एस्कोरिल बेनारिल 5 से 10 ml दिन में 2 से 3 बार दिया जाता है और भाप भी लगाया जाता है।